हेलो मेरे दोस्तों, आप लोग कैसे ब्रो। मैं अनित फिर से एक बार और आप लोग के सामने आप देख सकते हैं। और आज है जुमा का दिन और मैं छुट्टी में, तो मैं सोचता हूं कि आज का दिन मैं क्या बनाऊं और क्या खाऊं। ठीक है, तो इससे पहले मैं चलता हूं। यहाँ पे नज़दीक में एक फील्ड है जो कबूतर बहुत सारा आता है और मैं रोज़ दाना डालता हूँ। तो सबसे पहले मैं चलता हूँ, कबूतरों को दाना डाल देता हूँ। ठीक है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है आधा केजी चावल है। ठीक है, तो हम सबसे पहले इसको छींट देंगे फील्ड में। तो भाई आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है फील्ड है और इसी फील्ड में हम हमेशा चावल डालते हैं कबूतरों के लिए। ठीक है, यहाँ पे है और हम यहाँ पे जो है सारा चावल छींट देंगे। ठीक है, का नज़ारा देख सकते हैं इधर। तो हम थोड़ा सा यहाँ पे ठंडा है, हम थोड़ा ठंडा में बैठ जाते हैं और इस पन्नी को खोल लेते हैं। ठीक है, तो हम जो है कबूतरों के लिए 10 किलो 5 किलो का जो है एक पैकेट ख़रीद लेते हैं एक ही बार। ठीक है, और आधा किलो करके डालते हैं इस फील्ड में। तो भाई हम ज़्यादा दूर तक नहीं छीटेंगे। ठीक है, नहीं तो उसको कबूतरों को ये दाना ढूंढने में और खाने में बहुत टाइम लग जाएगा, इसलिए हम थोड़ा सा नज़दीक में ही थोड़ा छीट देते हैं, बगल में ही। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है ऐसे करके हम छीटते हैं। ठीक है, तो देख सकते हैं हम कैसे छीट रहे हैं, जैसे लगता है खाद यूरिया छीट रहे हैं खेत में। कबूतर भी सोचेगा कि कौन इतना दाना डालता है हम लोग के लिए रोज़ रोज़। ठीक है, तो भाई हम जो है यहाँ पे कबूतरों के लिए रोज़ दाना छीट देते हैं, क्योंकि सऊदी अरब में कोई खेत नहीं है या कोई खेती नहीं होता है। ठीक है, पूरा रेगिस्तान और पूरा बिल्डिंग घर दिखेगा आपको। ठीक है, तो यार यहाँ पे जो है इसको खाना मिलना बहुत मुश्किल हो जाता है, इसके लिए हम यहाँ पे जो है फील्ड में छीट देते हैं। और देख सकते हैं यहाँ पे कितना मस्त एकदम गोल बन गया है यहाँ पे खाने के लिए। ठीक है, और बहुत ही अच्छा लगेगा जब उड़ेगा। तो देख सकते हैं आप कितना सारा कबूतर उड़ रहा है। देख रहे हैं बैठने का कैसा स्टाइल है कबूतरों का, देख रहे हैं ना। अब वो आ रहा है सब। और आप देख सकते हैं कितना मस्त नज़ारा कबूतरों का। ठीक है ब्रो, यहाँ पे जो हम रोज़ दाना डालते हैं और देख सकते हैं कितना सारा कबूतर आया हुआ है और किस तरह बैठ रहा है, जैसे लगता है कोई हवाई जहाज़ लैंडिंग हुआ है अभी अभी, ऐसा लग रहा है। ठीक है, जब बैठने के समय में